चलिए दोस्तों, आज हमें एक ऐप्स को बारे में बताएंगे जो आपके मोबाइल पर कॉल आने के बाद वीडियो हो जाएगा, वीडियो चालू हो जाएगा। तो इसलिए आपको क्या करना है, पहले प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद ऐप्स का नाम लिखिए, वीडियो रिंगटोन। पहला जो लाभ वीडियो रिंगटोन फॉर इनकमिंग कॉल, इधर क्लिक कीजिए। हम पहले से ओपन इंस्टॉल कर लिया था, इसलिए ओपन दिखा रहा है। ओपन में क्लिक किया। इधर क्लिक करने के बाद वीडियो रिंगटोन में क्लिक कीजिए। ये बंद रहेगा तो ये ओपन कर लो। उसके बाद वीडियो में क्लिक कीजिए। वीडियो में क्लिक करने के बाद सेलेक्ट फ्रॉम गैलरी को गैलरी में जा सकते हो। गैलरी में जाके आपका वीडियो जो ही पसंद करेगा वही आपको सेट करना पड़ेगा। तो इसलिए हमें एक वीडियो सेट करके दिखाती हूँ। इधर जो साइन है, इधर साइन में क्लिक कीजिए। साइन में क्लिक करने के बाद सेट टोन में क्लिक कीजिए। उसके बाद कॉल कॉन्टैक्ट्स में सेट कर लीजिए। सेट हो चुकी है, अभी बैक कर लेगा।